जी सर, बताएं कितनी देर से आप यहाँ पे फंसे हुए थे? क्या देखा आपने यहाँ? जिस तरह हमने देखा कि यहाँ गाड़ियाँ पलटी हुई है, लोग फंसे पानी हुए। था, पानी में पता नहीं चला कि मतलब रोड मतलब नीचे से धसी हुई है या क्या प्रॉब्लम है, ये पता नहीं चल रहा। मतलब जैसी नीचे लगी तो टायर मतलब घूम रहा था। तो प्रशासन को क्या करना चाहिए आपको? प्रशासन को क्या करना जो चाहिए? इसके कंसर्न डिपार्टमेंट है उसको क्या एक्शन लेना चाहिए आपको? मतलब पानी है, बारिश का पानी है, ये पूरा मतलब भर गया है, इसमें तो तालाब बन गया है, पानी बाहर भी नहीं निकला, पंपिंग नहीं हुई इसकी वजह से। रोड हमारे जम्मू के रोड का हाल है। इतना कोई बारिश भी नहीं हुई है, कोई इतना कंडीशन भी वर्सन नहीं है। आप देख सकते हो कितनी ऑटो का डैमेज हो गया है यहाँ पर। रोड सारा खराब है, गाड़ियों को प्रॉब्लम्स हो रही हैं। हमारी गवर्नमेंट कर क्या रही है? ये क्या कंडीशंस हैं रोड्स की? अगर आप अखनूर रोड देखो, अगर वहाँ पर बिजी रोड है, अगर ये वर्किंग रोड है, कम से कम इसको तो प्रॉपर कंडीशंस में रोड होना चाहिए ना। क्या कर रही है हमारी जम्मू की गवर्नमेंट? ये रोड्स की कंडीशंस हैं, ये वर्किंग रोड है। प्लीज ये दीजिए, रोड को प्रॉपर वे में लाइए रोड को, ताकि गाड़ियां जो है वो प्रॉपरली चल सके यहाँ। आप ये अपना पब्लिक फूड आइसक्रीम के पास वाला जो रोड है, यहाँ पे देखो कितनी बुरी हालत है। और हम सबको जो है बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अभी जो देख रहे हैं गाड़ियाँ पलट रही हैं। और अभी अगर ये हालत, अगर आप सिर्फ कैमरे उस तरफ दिखाएंगे कि गाड़ियों को देखो कितनी, अभी जो एक आंटी काफी जो निकले हैं, वो स्कूटर उनका बंद हो गया, वो गिरने लगे थे। और फिर वो इस रोड से, अगर बाद में बारिश होगी तो इसका बाद में क्या होगा? गवर्नमेंट को इसके बारे में सोचना चाहिए और इसकी डेवलपमेंट करवानी चाहिए इस रोड की। खासकर जब भी देखो इसका पानी जो है लोगों के घरों से जो आता रहता है, जिसके कारण बच्चों का अभी जाने में, स्कूल जब सुबह बच्चे जाते हैं तब भी उनको प्रॉब्लम होती है। और जो आम नागरिक जो इस रास्ते से गुजरता है उसको बहुत सी परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसलिए मैं इस चैनल के माध्यम से ये कहना चाहती हूँ कि गवर्नमेंट को इसकी रोड की रिपेयर करवानी चाहिए। थैंक यू। रातों सर अखनूर से लोड किया से जम्मू तक आना। हाँ, अज 10 दिन हुई है, 15 दिन इतने पानी पेदा, लेकिन कोई यही सुनाई नहीं, कोई देख रेख नहीं हो रही है। अज देखो सारे ट्रैफिक वाले पता लगा कि जाम लग रहा है, कोई दूर रोड बंद करा रहा है, सानू ऑटो सीधा करने की प्रॉब्लम आ रही है। ना कोई अगे आ रहा है, ना कोई पीछे आ रहा है। अभी आप कल्ले लगे रहे हैं, तो सर कुछ करो, बस सही कर रहे हैं। कोई 40-50 हज़ार रुपये का माल सारी गड्डी है। तो देखो अगर माल के साढ़े पेटे पा देगा, गड्डी पुट्ठी हुई है, उन्हें साढ़ा हसना जी तो अं गलत गड्डी लाई है। तो मतलब यह जिम्मेदार कौन हो सकता है इंसान का? खड्डा इधर बना है, जो पानी मतलब इधर है, इन लोगों को तो मतलब उधर से ही लोगों को वापस करना चाहिए। देखो सब खड्डे में गिर रहे हैं, मैं भी गिरी, मेरे को भी इतनी प्रॉब्लम थी मतलब कमर में। इनको उन्होंने मना भी किया, इन्होंने सोचा थोड़ा सा ही पानी होगा, तो खड्डे में झटका लगा मेरे को, जिस
प्रॉब्लम है। तो इनको मैसेज ये करो आप उधर से मतलब वापस करें लोगों को कि किसी की मतलब जान को चोट न लग जाए। कब से रोड खराब होता है? हाँ जी, रोड कब से खराब? मुझे मत बताइए, बहुत से दिख रहा खड्डा ही बड़ी परेशानी हो रही है यहाँ पे कोई देख रहा, मैं यहाँ भी आते आते बात कर रहा था कि इसको क्यों नहीं देखते कोई। अभी सर बहुत सर खराब है इसमें। आप जैसे कम से कम महीना 1.5-2 से तो ज़्यादा ही हो गया। अभी आप आपके सामने वो देखिए, वहाँ पे ऑटो ही गिरा हुआ है, किसी की जान जा सकती है, किसी को कुछ। अच्छा बड़ी गाड़ी का तो ठीक है, बट जो बाइक वाले हैं हमें क्या पता, जैसे आपने अभी 2 मिनट पहले देखा होगा ऐसे हम भी वहाँ पे गिरने वाले थे बट थोड़ा बच गए। तो गवर्नमेंट से अपील तो यही है कि इसको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। इतना पानी है, स्कूटी स्काटी वाले किसी को क्या पता चलता है, बाइक 2